का एक आरोप यह भी है घुसपैठ रोकना तो आपका काम है घुसपैठ कितनी रुकी और उसके लिए क्या ऐसी सॉलिड योजना है कि घुसपैठ नहीं हो आगे अब देखिए बंगाल झारखंड में हमारी सरकारें नहीं है मैं इस आरोप का डिटेल जवाब भी आपके मंच पर देना चाहूंगा जिन्होंने बांग्लादेश का बॉर्डर देखा होगा कश्मीर का पंजाब का बॉर्डर देखा होगा उनको मालूम है बॉर्डर कोई सीधा साधा पटने शहर की रोड की तरह नहीं है वहाँ सैकड़ों नदी नाले हैं बड़ी बड़ी नदियाँ हैं बड़े घने जंगल हैं ऊंची पहाड़ियों की चोटियाँ हैं पत्थरों से बनी हुई बॉर्डर है जहाँ फिजिकली भौतिक स्वरूप में फेंस लगाना संभव ही नहीं वहाँ पर 24 घंटे निगरानी भी संभव नहीं हो पाती बारिश के समय में तो बड़ी से बड़ी निगरानी की बोट भी बहकर चली जाए गंगा इतने फोर्स से बहती है इन लोगों को दिल्ली की लुटियन में बैठकर बात करना है कभी बॉर्डर जाकर देखे तो मालूम पड़े तो बॉर्डर में कई ऐसी जगह है जहां पर टोपोग्राफी के कारण क्लाइमेट के कारण नदी के बहाव के कारण घुसपैठ नहीं रोक सकती मगर घुसपेट या घुसकर सबसे पहले कहां आता है कोई गांव में तो जाएगा वो गांव का पटवारी क्या करता है पटवारी को क्या मालूम नहीं पड़ेगा नए पच्चीस लोग गांव में आ गए हैं थाने को मालूम नहीं पड़ेगा मगर घुसपैठ इसलिए हो रही है कि बंगाल और झारखंड में पटवारियों को और थाने को सूचना है कि लाल जाजम बिठाकर इनका स्वागत करिए हमें वोट देते क्यों गुजरात से घुटपैट नहीं होता है क्यों राजस्थान से नहीं होता है क्यों अब आसाम में रुका हुआ है क्योंकि वहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकारें आई है मैं तो बंगाल के मतदाताओं को भी कहना चाहता हूं अगर बंगाल में घुसपैठ रोकनी है तो इस बार पलट दीदी है दीदी की सरकार हम घुसपैठ रोक कर बताए अपना अमित शाह वक्तव्य बोल ক্ষমতায় যদি বিজিবি আসে তাহলে বাংলায় অনুভবেশ থাকবে না তাকে প্রশ্ন করতে প্রশ্ন করেছে যে অনুভবেশ রোখার দায়িত্ব তো কেন্দ্র সরকারের তখন তার পতিত তিনি জানান যে কোনো কারণে যদি বর্ডার ক্রস করে কেউ আসে কোনো গ্রামে বসবাস করে সেই গ্রামের পঞ্চায়েত সেই আঞ্চলিক থানা এই বিষয়ে ব্যবস্থা নেবে না কেন কারণ সব সময় বিএসএফ বা বর্ডার সিকিউরিটি ফোর্স অনেক প্রতিযোগ প্রতিকূলতার দরুন ঠিকমতো করে পাহাড় দিতে পারে না কিন্তু যখন গ্রামে এসে বসতি করে এই অনুপ্রবেশকারীরা তখন গ্রাম পঞ্চায়েত কেন আঞ্চলিক থানাকে জানাবে না তাই তিনি আবেদন করলেন যে বাংলার জনতার কাছে যে ক্ষমতায় বিজেপিকে আনুন বাংলায় অনুপবেশ রুখে দেবে বিজেপি আপনারা কি মনে করেন অমিত শাহের বক্তব্যকে কমেন্ট সেকশনে জানাবেন ধন্যবাদ